ये पेट्रोल पंप वाला जैसे ही इस लड़के की टंकी में पेट्रोल भरता है तभी वो लड़का बिना पैसे दिए वहां से आसमान में उड़ जाता है। ऐसा देखकर पेट्रोल पंप वाला कहता है, अबे वो आसमान में कैसे उड़ गया? तभी ये लड़का आकर कहता है, अरे भाई वो इंसान अपने शरीर पर टंकी लेकर आया और पेट्रोल भरवाया फिर आसमान में उड़ गया। ये मेरी वहम है या सच? इधर वो इंसान कहता है, अगर मेरा पेट्रोल खत्म हो गया तो मैं नीचे गिर जाऊंगा, मुझे मेरी टंकी फुल करनी होगी। फिर वो फटाक से नीचे आता है और इन बोतलों से पेट्रोल निकालकर अपने टंकी में भरने लगता है। तभी ये दुकानदार उसके पीछे भागता है पर वो भागते भागते ही उड़ जाता है। इधर यहाँ ये किसान इस शेख को अपने नल से पेट्रोल निकालकर उसमें आग लगाकर दिखाता है। फिर वो शेख 50 लाख में वो नल खरीद लेता है। लेकिन तभी वो उड़ता हुआ इंसान यहाँ आकर इस शेख की गर्दन पकड़ लेता है और कहता है, मुझे ये नल चाहिए वरना इस शेख की मौत आज पक्की है। लेकिन अब जो हुआ उसे पहले लड़की के लिए तो बहुत भर भर के लाइक करते हो। आज देखते हैं हमारी प्यारी माँ के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक सब्सक्राइब करता है और कमेंट में 5 बार आई लव मॉम लिखता है। तभी वो दुकानदार इसको पीछे से मारकर पकड़ लेता है। फिर ये शेख उसको पकड़कर दुबई ले जाता है।